गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम इन बॉक्स को अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। देखते हैं क्या क्या मिलता है इस बॉक्स में। चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं। क्या मिलता है हमको पहला? ये तो डॉग लग रहा है। अरे वाह, ये तो हिलने वाला डॉग है। क्या बात, वाह। चलो आगे देखते हैं क्या मिलता है। अरे स्पाइडर कार, ओह फ्लड भी गया, ब्लैक कलर भी। चलो आगे देखते हैं। हेलीकॉप्टर आर्मी वाला, ये ये तो उड़ भी रहा है। क्या बात, वाह, बहुत बढ़िया। चलो इसको यहाँ रखते हैं। आगे देखते हैं क्या है। अरे झूला, झूला झूलने वाला बच्चों का, वाह, बहुत बढ़िया बढ़िया। अरे ये तो बहुत बढ़िया है। क्या बात, मज़ा आ गया। चलो नेक्स्ट देखते हैं यहाँ क्या मिलता है। अरे ये भी झूला है। इसमें तो कुछ घोड़ा, हाथी और क्या क्या दिख रहा है। चलो चलाते हैं। अरे ये भी झूल रहा है, सेम है। क्या बात, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट देखते हैं क्या मिलता है। अरे ये तो फायर ब्रिगेड है। क्या बात, चलो अच्छा है। चलो इसको चला के देखते हैं। अरे देखो गाइस, हमको क्या मिला? साइकिल, बाईसाइकिल, वाह, क्या बात, बहुत बढ़िया, माय फेवरेट साइकिल। चलो इसको आगे देखते हैं क्या मिलता है। अब लग रहा है ट्रैक्टर है। हाँ ये ट्रैक्टर ही है। क्या बात, किसानों का ट्रैक्टर। जय जवान जय किसान, वाह बहुत बढ़िया। वाह, चक्का वक्का सब ठीक ठाक है। देखो बच्चों, हमको क्या मिला है? बहुत बड़ा ट्रक, इसे बोलते हैं लॉरी। बहुत बड़ा बड़ा गाड़ी है हमारे पास। वाह, चल भी रहा है, बहुत बढ़िया। चलो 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 नेक्स्ट देखते हैं क्या है ये। अरे कार है, ये तो स्पोर्ट कार है। हम तो इसको टार्जन कार बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हैं बताओ। इसी बात पर चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। वाह, टार्जन कार माय फेवरेट, बहुत बढ़िया। टार्जन माय। चलो और क्या मिलता है। अरे ये तो स्पाइडर है बजाने वाला, टिक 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 वाला। वाह कितना अच्छा बजा रहा है ना, मज़ा आ गया आज तो देखने में। वाह वाह। चलो नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या मिलता है। ये क्या है, चलो बाहर। अरे टेलीफोन कार, वाह, ओके ओके। अरे चल, अरे स्पाइडरमैन को क्यों धक्का मारा भाई, तू इधर जा। हाँ चल जा। चलो चलो चलो, जाओ इधर जाओ, आप आराम से जाओ। बाय बाय। आगे देखते हैं बॉक्स में क्या मिलता है। चलो देखो, अरे ये ट्रक है जिसमें हम रेते गिट्टी लाते हैं वाला, कितना बड़ा है। चलो इसको देखते हैं चलता है कि नहीं। देखो चल कैसे, अरे चल रहा है, कुर कुर वाला। वाह, चलो बहुत। तो बच्चों आज हमारे पास बहुत सारे टॉयस हैं। आप लोग को बहुत मज़ा आया होगा, मुझे भी बहुत मज़ा आया। तो अगले वीडियो पर मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय।